ये लैंड क्रूजर का टायर चेंज करने का तरीका मंजूर उस्ताद, ये किस तरह लगाया जाता है ये भी आप देख लो। सारा कुछ मैं चला दूंगा ये, और इसमें पाने कौन कौन से यूज़ होते हैं ये भी आप चेक करें। स्पेयर स्पेयर व्हील कहाँ से खुलता है, ये स्पेयर व्हील का फंक्शन है जहाँ से स्पेयर व्हील का ना वही गिराना नहीं। चेंज दिस उस्ताद एंड लैंड क्रूजर एंड व्हील चेंज। आराम ना लो, तुम लोग लड़ो नहीं इसके साथ। हाथ मुड़ गया, घूम गया, आप तोते उड़ा रहे हैं तो हल्का टायर नहीं होता। लैंड क्रूजर का टायर चेंज करना इतना आसान नहीं है जितने लोग समझते हैं। इसके नीचे ऐसे फंसाना है आपने, ऐसे आराम से उठता है, सही है, चढ़ गया, जोर से नहीं, ऐसे करना है लीवर की हेल्प से। हाँ करो ना, लीवर की हेल्प से करो, मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे करना है, इससे जोर करोगे ना, ये देखो ऐसे जोर, ये नुकसान है। जॉन बनेगा डॉन, सबसे बेस्ट होता है। मेरा भी जिक्र आना चाहिए ना सारे उस्ताद। ये है जमील उस्ताद और ये है जॉन स्टीफन स्टेन गोल स्टीव स्टेन जो लैंड क्रूजर का मास्टर है। चलनी चाहिए शाम को न्यूज़ में। कभी रास्ते में सुनसान जगह पे अकेले लेडीज के साथ अगर आप जाओ लैंड क्रूजर में और 10 ब्लास्ट और टेल अगर ब्लास्ट हो जाए वी और स्पेयर व्हील लगाना हो तो जॉन स्टीफन स्टेन गोल स्टीव को फोन करे। चेक लगा रहे हैं ना सब, मैंने कहा चेक लग जाएगा ना, लेकिन थोड़ी सी मूवमेंट देनी है। जी आदिल भाई, हाँ हाँ आगे को बोल बाहर आ जाए यार। रिचर्ड एक मिनट आ गया ना, बस समझ आ गया, नीचे वाला लगा बस, एक नीचे ऊपर लगा, ऊपर नीचे बराबर में रिचर्ड जिससे जो कर रहा है फोटो कॉपी तूने करा ली, तू नाम क्यों पूछ रहा है? मेरे को दो पता है, पता है, बस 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 नट सही नहीं लगांडे, टूडे गलत डाला है, गलत है, अब सही है। काम को मोहब्बत से सीखो, हाथ से लगा सकते, इतना वजन नहीं है, बड़ा ठेकुन के लिए वो करते जो ये करते हैं ना, वो हम लोग मसला पे चढ़ाते थे, ऐसे चढ़ाते थे, मसले का वजन ही होता है, और इस टपड़ी भी बहुत इनका ये इसे डालने का आदत हो है ना हम लोगों को, यानी एक तरीका जो है ना वो सही है, असल में वो है। जैसे इधर बैठे हैं ना, देख ऐसे टायर को पकड़, थोड़ा सार दे नीचे से, पाँव टेढ़ रख, ऐसे पाँव सपोर्ट देगा, जिस तरह जमाना नहीं, टायर आराम से लग जाता है। बुढ़ा होगा मैं तो साथ चढ़ रहा यार, उम्र का भी दिखाता देखो, इतनी उन्हें मराई है जो अभी भी खाते पीते तो इसका वो जो बराबर के लोग लग जाओ कर रहे हैं, कोई मसला हल्का कमाए, ये हल्का है ना, मगर ये सब वजन ज्यादा है ना, मैं तो फुल्ली आराम ना कमाया। बड़े प्यार से इसको करना होता है, इसने तो जल्दबाजी की।